अच्छा जी, नेक्स्ट जो है ये हमारे पास है लव नेचर का ही रेडियंस टोनर है। ये भी ऑरेंज और एप्रिकॉट का है। टोनर का बेसिकली वर्क जो होता है ना वो ये होता है कि वो आपके ओपन पोर्स को क्लोज़ करता है। जैसे हम क्लिनजिंग करते हैं या स्क्रबिंग वगैरह करते हैं तो उसके बाद मस्ट टोनर अप्लाई करना चाहिए। उससे ये होता है कि आपके पोर्स जो हैं वो क्लोज़ हो जाते हैं और आपकी स्किन बहुत फ्रेश लगती है। मेरे काफ़ी कस्टमर्स ने ये मुझसे बाई किया और बड़ा अच्छा फ़ीडबैक आया इसका। इसकी फ्रेगनेंस बहुत अच्छी है, बड़ी फ़्रेश सी आती है और ये है कि मस्ट ट्राई करें आप लोग भी इसको। स्किन पे बहुत अच्छा ग्लो आता है इससे।